बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करने जा रहे हैं इंटरमिटेंट मिसफायर ड्यू टू फ्यूल इंजेक्टर और इग्निशन कॉइल। इग्निशन कॉइल या फ्यूल इंजेक्टर की खराबी की वजह से कोई ऐसा मिसफायर जो कि कभी होता है और कभी नहीं होता, जिसके अंदर इंटरमिटेंसी होती है। तो ये लेक्चर हमारा ऑटोमोटिव डायग्नोस्टिक्स सीरीज का एक लेक्चर है और इसमें हम डिटेल से बात करेंगे इंशाल्लाह। ये लेक्चर का सीक्वेंस है जिसमें हम बताएंगे कि मिसफायर होता क्या है और इंटरमिटेंट मिसफायर से क्या मुराद है, और फिर हम एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में एक ओवरऑल व्यू लेते हुए हम बताएंगे कि मिसफायर की रीजंस क्या होती हैं। उनको डिटेल्स में बात करेंगे बट ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में बात करेंगे। और फिर हम देखेंगे कि जो क्या डाटा पैरामीटर आइडेंटिफायर्स होते हैं जो कि पिट्स जिनको हम कहते हैं, जिनको हम देख के इंटरमिटेंट मिसफायर के एनालिसिस कर सकते हैं। और उसमें प्राइमरीली वाइड बैंड ऑक्सीजन या लैम्डा सेंसर है या नैरो बैंड ऑक्सीजन सेंसर है। और फिर हम आखिर में परफॉर्म करेंगे ग्राफिकल एनालिसिस एक इंटरमिटेंट मिसफायर के केस के लिए, जिसमें हम एक केस डिस्कस करेंगे इंटरमिटेंट फ्यूल इंजेक्टर के। फ्यूल इंजेक्टर सम टाइम बंद हो जाता है और फ्यूल इंजेक्ट नहीं करता, और सम टाइम इग्निशन कॉइल बंद हो जाती है। इन दोनों की वजह से जो प्रॉब्लम आएगा और जो डाटा में हमें डिपिक्ट होगा, हम उसको जो स्कैनर से जो डाटा पैरामीटर्स हम लेते हैं उनके ग्राफिकल एनालिसिस करेंगे। ये बहुत से ओबीडी स्कैनर्स के अंदर ये प्रोविजन अवेलेबल होती है, जिनको हम ग्राफ में इन चीज़ों के पैरामीटर्स की ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन या फॉर्म में एनालिसिस परफॉर्म कर सकते हैं। मिसफायर बेसिकली क्या है? मिसफायर जो टेक्निकली ये है कि आपकी इंजन की क्रैंकशाफ्ट अगर स्लो हो जाए, हम सादा ज़बान में या एक जो है ना एक लेमैन की लैंग्वेज में जब हम बात करते हैं तो मिसफायर ऐसे गाड़ी मिस करना कहते हैं कि गाड़ी झटके ले रही है। सम टाइम वाइब्रेशन, अगर अचानक मिसफायर होता है, बंद हो जाता है, इंजन वाइब्रेशन करना शुरू कर देता है, इंजन बंद होने की कोशिश करता है, इंजन लोड ले रहा होता है। और सीवियर मिसफायर के केस में गाड़ी जर्क्स भी लेती है और स्पीड अप भी नहीं हो पाती अगर एक से ज़्यादा सिलेंडर मिसफायर कर रहे हो तो। बेसिकली मिसफायर क्या है? मिसफायर ये है कि उसके अंदर सिलेंडर के अंदर बर्निंग नहीं होगी, कंबस्चन नहीं होगी। जब कंबस्चन नहीं होगी तो ऑब्वियसली वो सिलेंडर, वो स्ट्रोक, पावर स्ट्रोक जो ना इंजन के साथ कंट्रीब्यूट नहीं कर सकेगा, इंजन के अंदर आगमेंट नहीं कर सकेगा। बाकी सिलेंडर जो जोर लगा रहे होंगे उनके साथ हेल्प आउट नहीं कर सकेगा। अब एक से ज़्यादा सिलेंडर जब इस तरह से मिसफायर कर रहे होंगे, उनमें कंबस्चन ना हो रही हो, मिसफायर का मतलब कि फायर का ना होना। जब फायर नहीं होगी तो वो सिलेंडर वो इंजन की ताकत में बढ़ोतरी नहीं करेगा। इंटरमिटेंट मिसफायर ऐसा है कि वो सम टाइम गाड़ी ये इशू एक्सपीरियंस करती है, कस्टमर आके बताता है, ड्राइवर आके बताता है कि जी गाड़ी किसी वक्त मिसिंग करती है, लेकिन हर वक्त नहीं करती। और ये बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होता है इसको डायग्नोज करना इंटरमिटेंट मिसफायर, क्योंकि मिसफायर अगर हो रहा है फिर तो आप उस चीज़ को डायग्नोज कर सकते हैं। मुख्तलिफ चीज़ों को आप बंद करके, कुछ चीज़ों को जिस तरह से जनरली किया जाता है कि इंजेक्टर्स को डिस्कनेक्ट कर दिया जाता है तो अंदाज़ा किया जाता है कि जी मिसफायर गाड़ी कर रही है, गाड़ी का इंजन का रिस्पांस क्या है क्या नहीं। इसी तरह कॉयल को डिस्कनेक्ट करके देखा जाता है कि क्या इंजन के रिस्पांस में कोई फ़र्क आया है कि नहीं आया। अगर फ़र्क आता है तो कहते हैं कॉयल ठीक है, ये इंजेक्टर ठीक है। अगर फ़र्क नहीं आया तो कहते हैं कि जी इसका मतलब ये कि पहले से ही इसमें मसला था और इसी की वजह से मिसफायर हो रहा है। या उसके अलावा मुख्तलिफ मैकेनिकल इशूज़ के ऊपर भी डायग्नोसिस की टेक्निक्स अवेलेबल। बट जब मिसफायर ख़त्म हो गया है, वो हो ही नहीं रहा है आपके सामने, तो उसको डायग्नोज करना बहुत बड़ा चैलेंज है। अब रीजंस क्या हो सकती हैं? ब्रॉडली अगर हम बात करें, बड़े पर्सपेक्टिव में बात करें, तो तीन मेन रीजन हैं आपके मिसफायर होने की, कि कंबस्चन ना होने की तीन रीजन है। एक रीजन है कि मिसफायर हो रहा है लैक ऑफ स्पार्क से, कि स्पार्क ही नहीं हो रहा। जब इंजन के अंदर हम बात करें, पर्टिकुलरली पेट्रोल इंजन के अंदर, जब स्पार्क प्लग वहां पे स्पार्क नहीं कर रहा तो वहां पे बर्निंग हो ही नहीं सकती, कंबस्चन हो ही नहीं सकती। दूसरा पार्ट ये है कि मिसफायर अगर उसमें फ्यूल की डिलीवरी कम हो जाए, एक फ्यूल की डिलीवरी कम, एक क्या है स्पार्क कम ना हो, और दूसरा ये फ्यूल बंद हो जाए, स्टॉप हो जाए, गाड़ी उस सिलेंडर का इंजेक्टर ही क्लॉग हो जाए, बंद हो जाए बिल्कुल ही, या उसको वो पल्स मिल ही ना रही हो जिसकी वजह से वो फ्यूल इंजेक्ट ही ना कर रहा हो, तो हम उसको इम्प्रॉपर एयर फ्यूल रेशियो कहते हैं। एयर फ्यूल रेशियो ऑब्वियसली फ्यूल के ज्यादा होने से भी इम्प्रॉपर हो जाती है,
या एयर की कमी पेशी से भी ज्यादा हो जाती है। लेकिन यहाँ पर्टिकुलरली इस जगह पे हम बात कर रहे हैं कि फ्यूल की स्टार्वेशन हो जाए, फ्यूल कम हो जाए, फ्यूल की डिलीवरी कम हो जाए, तो ऑब्वियसली आपका मिसफायर होगा। और थर्ड पे है मिसफायर ड्यू टू इंजन मैकेनिकल इश्यूज। इंजन के मैकेनिकल इश्यूज हैं, रिंग पिस्टन वॉर्न ऑफ हो चुके हैं, आपका कंप्रेशन हो ही नहीं रहा, और इसके अलावा बहुत सारे दूसरे रीजंस हैं। बट प्राइमरीली हम इन तीन की बात कर रहे हैं। और इन तीन में भी अगर आप देखें कि मैकेनिकल कोई इश्यूज होता है तो उसके लेस चांसेस हैं कि वो आगे उसको इंटरमिटेंट हो, कि मिसफायर उसकी वजह से, मैकेनिकल इश्यूज की वजह से जनरली जब भी मिसफायर होता है तो वो परमानेंट बेसिस भी होता है, हर वक्त हो रहा होता है। तो अब हम बात करेंगे कि मिसफायर ड्यू टू लैक ऑफ स्पार्क। इसको समझने की कोशिश करेंगे। लैक ऑफ स्पार्क का मतलब है स्पार्क का ना होना। तो होता क्या है, उस वक्त सिलेंडर के अंदर जब स्पार्क नहीं होगा तो क्या होगा, कंबस्टन आपकी नहीं होगी। कंबस्टन अगर नहीं हुई तो फायर नहीं हुई, तो दैट मीन्स कि मिस फायर हुआ है। अब स्पार्क में कोई इंटरमिटेंसी है तो ऑब्वियसली मिस फायर भी इंटरमिटेंट होगा। और अब जब कंबस्टन नहीं होती तो फिर फर्दर क्या होगा, हम इसको मजीद डीपर देखेंगे। फर्दर ये होगा कि आपकी जो एयर के अंदर ऑक्सीजन है और जो फ्यूल है उस कंबस्टन चैम्बर के अंदर जो आया है एयर फ्यूल मिक्सचर, उसमें जो आपका फ्यूल है वो अनबर्न्ड रहेगा, वो जलेगा नहीं। जब जलेगा नहीं तो इसी तरह से ऑक्सीजन जो कि जिसने कंट्रीब्यूट नहीं किया जलने के दौरान, क्योंकि जला है ही नहीं फ्यूल, तो और फ्यूल ये दोनों के दोनों एग्जॉस्ट स्ट्रोक पे इंजन के एग्जॉस्ट से बाहर निकल जाएंगे। फिर क्या होगा कि जो अब इंजन के अंदर अब हमें समझने की जरूरत है कि जो इंजन का एग्जॉस्ट है, एग्जॉस्ट के फौरन बाद एक जनरली वाइड बैंड सेंसर लगा होता है या ऑक्सीजन सेंसर लगा होता है। कुछ गाड़ियों में जो एग्जॉस्ट के बाद एक सेंसर है, उसके बाद कैटालिटिक कन्वर्टर है, और उसके बाद एक और सेंसर है। जो पहला सेंसर है उसको अपस्ट्रीम सेंसर कहते हैं, जो दूसरा कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद का सेंसर है उसको डाउनस्ट्रीम कहते हैं। नई गाड़ियों में जो अपस्ट्रीम सेंसर है वो वाइड बैंड सेंसर है, और जो डाउनस्ट्रीम सेंसर है उसको हम ऑक्सीजन सेंसर कहते हैं। दोनों ऑक्सीजन ही पिक करते हैं, बट दोनों का वर्किंग प्रिंसिपल थोड़ा सा, उसमें वर्किंग प्रिंसिपल नहीं, उसकी सेंसिंग की जो टेक्नोलॉजी है उसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। हम उस पर फिलहाल बात नहीं करेंगे। तो हम बात करते हैं कि जो पहला ऑक्सीजन सेंसर है कैटालिटिक कन्वर्टर से पहले, वो क्या करेगा उस वक्त। ये हमें यहाँ पे एक और चीज भी याद देखने की जरूरत है कि जो ऑक्सीजन सेंसर है या वाइड बैंड है, नैरो बैंड है, ये सारे सेंसर, या लैम्डा सेंसर है, ये सारे सेंसर बेसिकली ऑक्सीजन सेंस करते हैं, ये फ्यूल को सेंस नहीं करते हैं। तो जब अनबर्न फ्यूल था, स्पार्क नहीं हुआ, और साथ में जो ऑक्सीजन एयर आई थी उसमें जो ऑक्सीजन थी, तो ऑक्सीजन फ्यूल चूंकि बर्निंग नहीं हुई तो ऑक्सीजन कंज्यूम नहीं हुई, कंबशन चैम्बर के अंदर इस्तेमाल नहीं हुई, तो ऑक्सीजन ज्यादा होगी। जब ऑक्सीजन ज्यादा होती है तो सेंसर ये समझता है, हालांकि फ्यूल भी अनबर्न्ड आया है, होना तो ये रिच मिक्सचर चाहिए कि अनबर्न्ड फ्यूल आया है, लेकिन यहाँ पे आप समझने की जरूरत यह है कि ऑक्सीजन इस्तेमाल ही नहीं हुई कंबशन चैम्बर में, वो एयर के साथ वैसे की वैसी आई है। तो सेंसर ये समझेगा कि इस वक्त गाड़ी में ऑक्सीजन, गाड़ी के कंबशन चैम्बर से जो चीज निकली है उसमें ऑक्सीजन ज्यादा है, तो इसको वो कहेगा लीन मिक्सचर है, कि इसमें फ्यूल कम है। जबकि एक्चुअली फ्यूल कम नहीं हुआ, ऑक्सीजन ज्यादा हुई है। ऑक्सीजन अनबर्न्ड ऑक्सीजन जो बर्निंग के दौरान इस्तेमाल नहीं हुई वो ऑक्सीजन अवेलेबल है। तो लीन मिक्सचर है, लेकिन सेंसर तो ठीक सेंस कर रहा होगा, लेकिन कंप्यूटर को जो सिग्नल जा रहा होगा वो ऑब्वियसली गलत सिग्नल होगा कि फ्यूल तो ऑलरेडी अनबर्न्ड आ रहा है। तो वो क्या करेगा कंप्यूटर, लीन मिक्सचर जब सेंसर सेंस करेगा तो कंप्यूटर उसको कहेगा कि इसके अंदर फ्यूल मजीद डालो, वो इसको मजीद फ्यूल इसके अंदर इंजेक्ट करेगा। अब आगे चलते हैं। अब कैटालिटिक कन्वर्टर में क्या होगा, जब कैटालिटिक कन्वर्टर अपनी हीट के ऊपर पहुंच चुका होता है, तकरीबन 400 से 600 डिग्री चार्ली के ऊपर पहुंच के ये रेड हॉट हो जाता है, तो ये जो फ्यूल जाएगा, इस अनबर्न फ्यूल था जो स्पार्क ना होने की वजह से था, वो जाके वहां पे जलेगा। जब वो जहां पे कैटालिटिक कन्वर्टर के अंदर जलेगा, उसमें जो ऑक्सीजन पीछे से आ रही है सिलेंडर से, जो मिस फायर वाले सिलेंडर से जो ऑक्सीजन आ रही है वो, और कैटालिटिक कन्वर्टर चूंकि इस टेम्परेचर पे पहुंच के 400-600 डिग्री चार्ली के ऊपर पहुंच के वहां पे केमिकल रिएक्शन होता है और फिर ऑक्सीजन पैदा होती है। ये ऑक्सीजन इस्तेमाल होगी यहाँ पे आपके फ्यूल को जलाने के लिए। ये जलेगा क्यों फ्यूल यहाँ पे कैटालिटिक कन्वर्टर के दौरान, क्योंकि यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज्यादा है, रेड हॉट हुआ है, वो फ्यूल जल जाएगा। जब फ्यूल जलेगा तो कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद क्या होगा, आपकी ऑक्सीजन, फ्यूल जलने के दौरान ऑक्सीजन इस्तेमाल हुई है, तो कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद वाला जो लो स्ट्रीम नैरो बैंड सेंसर है, ऑक्सीजन सेंसर है, वो लेसर ऑक्सीजन होगी उसके पिक करने के लिए, वो सेंस करेगा कम ऑक्सीजन को।
जब कम ऑक्सीजन को सेंस करेगा तो वो कंप्यूटर को बताएगा कि कैटालिटिक कन्वर्टर के बाद जो फ्यूल आपका जो एग्जॉस्ट आ रही है वो रिच है, उसमें फ्यूल ज्यादा है। तो ये फैक्ट है, फ्यूल ज्यादा था। हाउएवर ये सारा फिनोमेना है जो कि वहां पे हो रहा होगा। तो इसको बहुत क्लियरली समझने की जरूरत है। अगर जरूरत पड़े तो इस वीडियो को थोड़ा सा बैक करके दोबारा देखें। वो थोड़ा मे बी अगर मैं थोड़ा तेज चल रहा हूं तो इसकी स्पीड आप स्लो कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं दूसरे केस की थी, जिसमें हमने कहा था कि मिस फायर ड्यू टू इम्प्रॉपर एयर फ्यूल रेशियो, पर्टिकुलरली लैक ऑफ फ्यूल डिलीवरी, कि फ्यूल डिलीवरी नहीं हो रही। फ्यूल डिलीवरी का मतलब हम ये कह रहे हैं कि एक सिलेंडर के अंदर फ्यूल इंजेक्टर ही बंद हो गया है, फ्यूल क्लॉग हो गया है या इलेक्ट्रिकली बंद हो गया है किसी एक इंस्टेंस में। तो जब वो बंद हो गया है तो क्या होगा? अब अगेन फ्यूल नहीं है, एयर आई हुई है, तो कंबस्टन चैम्बर के अंदर आपकी कंबस्टन नहीं होगी। जब इंजेक्टर डिस्ट्रक्ट हो गया, इंजेक्टर बंद हो गया, तो आपकी कंबस्टन नहीं होगी, लेकिन एयर अवेलेबल होगी, ऑक्सीजन अवेलेबल होगी। अब उस सिलेंडर से जब, और फ्यूल नहीं होगा, सिलेंडर से जब ऑक्सीजन निकलेगी तो क्या होगा? वो एग्जॉस्ट स्ट्रोक के दौरान वो सीधी के सीधी एग्जॉस्ट में पहुंचेगी, और फिर एग्जॉस्ट में वाइड बैंड सेंसर जब उसको पिक करेगा वहां पे उसको ऑक्सीजन ही मिलेगी, और वो कहेगा लीन मिक्सचर है, और वाकईतन इस वक्त लीन मिक्सचर है क्योंकि फ्यूल तो है ही नहीं। और फिर वो कंप्यूटर को सिग्नल देगा कि भाई इंजेक्ट और फ्यूल इंजेक्ट करें। और कैटालिटिक कन्वर्टर के अंदर क्या होगा? कैटालिटिक कन्वर्टर की केमिस्ट्री जब हार्ट वो अपने टेम्परेचर पे पहुंचा हुआ है, वो कोई चीज चेंज नहीं, फ्यूल के अंदर तो कोई चीज नहीं चेंज करने लगी, लेकिन क्या होगा? वो ऑक्सीजन पैदा कर रही होगी अपने टेम्परेचर, उसका मटेरियल ही ऐसा है कि उस टेम्परेचर पे पहुंच के वो केमिकली उसको ऑक्सीजन जनरेट करना है उसने। तो डाउनस्ट्रीम जो ऑक्सीजन सेंसर है वो उसको लीन पढ़ेगा, उसको ऑक्सीजन ज्यादा मिलेगी। इवन जो आपका वाइड बैंड सेंसर है, जितना लीन इसने पढ़ा होगा, जो आपका नैरो बैंड सेंसर है वो थोड़ा सा ज्यादा लीन पड़ेगा। वो कहेगा कि जी ऑक्सीजन और ज्यादा हो गई है। जब वो आएगी तो वो सिग्नल किस तरह के देगा? ऑक्सीजन ज्यादा होने का। इससे आगे हम इंशाल्लाह पार्ट 2 में बात करेंगे। आई थैंक यू ऑल।